अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नईम अख्तर, चैनल मेडिसिन नॉलेज के साथ। आज का जो टॉपिक है पिरोस्पान कफ सिरप। पिरोस्पान कफ सिरप 120 ml में आता है, 120 ml में ये आता है, दस्तियाब होता है। और इसकी जो प्राइस जो है वो है 205 रुपया, 205 रुपीज की प्राइस है पिरोस्पान सिरप की। इसको आईवी लीवी से तैयार किया जाता है और ये सिरप एक शुगर फ्री सिरप है, अल्कोहल फ्री सिरप है, नो कलरिंग। इसमें कोई कलर इसमें शामिल नहीं किया जाता। जो उसका कलर है वो उसका अपनी मेडिसिन का कलर है। ये जो सिरप है ये खांसी का शरबत 5 साल से बड़े बच्चों को इस्तेमाल करवाना चाहिए। इससे छोटे बच्चे जो हैं अगर आप उनको देना चाहते हैं तो आपको डॉक्टर से मशवरा करना पड़ेगा कि छोटे बच्चों को भी देना चाहिए या नहीं। और बड़ों के लिए ये यूज होता है। ये सिरप बलगम को खत्म करता है, सांस की तंगी जो होती है उसको दूर करता है, सीने की जकड़न में ये आराम पहुंचाता है, खांसी से ये निजात दिलाता है। बहुत ही अच्छा एक सिरप है, जो बहुत ही फेमस सिरप है, आप इसको देख सकते हैं। तो इसका जो तरीका जो इस्तेमाल जो है, 6 साल से कम उम्र के बच्चे जो है वो आधा चाय का चम्मच दिन में 2 मरतबा यूज करें। उसके अलावा 6 से 12 साल के बच्चे 1 चाय का चम्मच जो है वो यूज करें। उसके अलावा जो है 12 साल से ज़ायद यानी 12 साल से ऊपर जिनकी एज है उनको चाहिए कि वो या बालिग 12 साल से ऊपर और बालिग अफराद जो हैं उनका जो डोज जो बनेगा वो है 1 चाय का चम्मच दिन में 3 मरतबा। 6 से 12 साल के बच्चे 1 चाय का चम्मच इस्तेमाल कर सकते हैं दिन में सिर्फ 2 मरतबा। 12 साल से ज़ायद उम्र के बच्चे जो हैं और बालिग अफराद जो हैं 1 चाय का चम्मच जो है दिन में 3 मरतबा यूज करें। 1 साल तक की एज जिनकी है या 2 साल है या 3 साल जिनकी एज है उनको चाहिए कि वो डॉक्टर से मशवरे के बगैर इस दवाई को इस्तेमाल ना करें। और जब इसको इस्तेमाल करें तो पहले इसको लाजमी तौर पर आपको हिलाना पड़ेगा ताकि दवाई आपस में मिल जाए, नहीं तो इतना फायदा नहीं होगा। बहुत ही अच्छी दवाई है। सांस की तंगी जब होती है तो ये बेहतर काम करती है। ड्राई सिरप जो इस्तेमाल होती है, जो ड्राई खांसी होती है जिसको हम खुश्क खांसी कहती हैं, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। एक और बात आप नोट करें, अगर आपको इस दवाई से फायदा नहीं होता है तो आप फौरी तौर पर इस दवाई को इस्तेमाल जो है आप में न लाएं, उसको बंद कर दें। और आपको चाहिए कि आप इसकी ज़्यादा मिकदार मत इस्तेमाल करें। ज़्यादा मिकदार इस्तेमाल करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जो मैंने आपको मिकदार बताई है वही इस्तेमाल करें या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आप इस्तेमाल करें, मगर इसकी ज़्यादा मिकदार लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको फ़ायदा नहीं होता है तो आप दवाई को बंद करके अपने डॉक्टर से मशवरा करें। मुझे उम्मीद है मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को टिक करें ताकि आइंदा आने वाली नोटिफिकेशन आइंदा वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर कोई भी आपको क्वेश्चन हो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दूंगा। मैं अगली वीडियो में किसी और टॉपिक पर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।